हमारी खबरों के साथ बने रहने के लिए INC24 न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और सबसे पहले हमारी न्यूज प्राप्त करें। खंडवा में हुई भारी बारिश से तबाही के बाद लोगों ने मदद के हाथ बढ़ाए हैं। आफत की बारिश में आशापुर और आसपास के गांव में पानी घुस जाने से लोगों का सारा सामान बारिश के पानी में बह गया है। ऐसे में सोशल मीडिया पर बने समूह ने प्रभावित लोगों को राहत पहुंचाने के लिए उन्हें खाने और कपड़े के अलावा सोने के लिए बिस्तर की व्यवस्था की। इस ग्रुप के लोगों ने पीड़ितों के घर जाकर उन्हें राहत सामग्री बांटी ताकि उन्हें इस संकट की घड़ी में कुछ राहत मिल सके। खंडवा में लगातार बारिश होने की वजह से आशापुर की अग्नि नदी में बाढ़ जैसी स्थिति के चलते लगभग 200 मकान जलमग्न हो गए थे। पानी में डूबने के कारण इन घरों में रहने वाले लोगों के पास अब खाने और सोने की व्यवस्था भी नहीं बची थी। अतः प्रशासन ने भी प्रभावितों को मदद देने की बात कही थी, लेकिन प्रशासन की मदद से पहले ही खंडवा के कुछ लोगों ने सोशल मीडिया की मदद से आकस्मिक सहायता ग्रुप बनाकर प्रभावितों की मदद के लिए आगे आए। फेसबुक और व्हाट्सएप पर लोगों ने सामग्री इकट्ठा कर सुबह से प्रभावितों के पास जाकर उनकी मदद के लिए हाथ बढ़ाया। पूरा घर बह गया है सर। खाना पीना अनाज गल्ला रकम जो थोड़ी सी बुच्चुड़ थी वो भी बह गई है। गल्ला पानी सब बह गया है, कुछ भी नहीं है बचा हमारे। अभी ऐसा है जैसे खड़े वैसे ही रह रहे हैं, कुछ भी नहीं है। कोई सहायता विधायक या सांसद कोई मदद करने आया आप? अभी कोई भी नहीं आया। तो उसके लिए हमेशा मैं आगे रहती हूँ और ये सभी मेरी पूरी टीम है युवा साथियों की। और हम लोगों ने एक प्रयास किया छोटे से माध्यम से कि हम लोग फल वितरण कर सकें, दूध पहुँचा सकें। और छोटे छोटे बहुत सारे बच्चे हैं जिनके पास ना तो तन ढकने के लिए कपड़े हैं, ना कि कुछ खाने पीने की वस्तुएं हैं। हमने मेडिसिन उपलब्ध करवाई है और हम इस सभी से आग्रह कर रहे हैं कि इस दुख की घड़ी में इस पूरे गाँव के साथ। INC24 न्यूज के लिए खंडवा से संवाददाता रिजवान खान की रिपोर्ट।